हेलो। हाँ कहाँ है? बताओ क्या कह रही हो? तू गया ना बेटा दुबई? तुमने पैसे दिए मुझे दुबई जाने के लिए। कहीं नहीं, बटुए में रखे 100 रुपए ले जा। 100 रुपए मैंने जा जाता हूँ। हाँ करे जा। बात तो सही है। और क्या तुझे मैं 2 लाख रुपए दूं? मैं ना ले रही तुमसे 2 लाख रुपए। एक काम कर, 2 जने चल रहे हैं। मैं तो ना लेके जा रही हूँ तुम्हें दुबई। ले जाने की हिम्मत दिखा रहा है क्या? अकेली चली जाऊंगी। कौन सी दुबई, विदेश में?